हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। दोस्तों कैसे हो? उम्मीद करती है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। बोलो गुड मॉर्निंग बोलो। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हो? तो आप लोग अच्छे होंगे। चाय ज़्यादा गर्म हो गया, थोड़ा धीमा कर दो। हो गया पूरा। आओ बैठो, आजा बैठ जा, बैठ जा, बैठ पहले जा। उसको हटा दो। नहीं तो उसे क्या करना है तुमको? आए बाबू छोड़ो छोड़ो छोड़ो, सही हो जाए, छोड़ो इस तरह से क्या होगी? तुम सही हो जाएगा ना। बस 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 बस, बस। जा जा, हट जा, भाग जा। हटो हटो, जा अपना चाय ला गरम करके पी लो। हटो जाओ जी, चाय गरम हो गया। लाओ नमकीन। दोस्तों हमारे लक्की का वो हो रहा था, खांसी खांसी आ रहा था, तो इसीलिए हम इसको थोड़ा गला वो करी हूँ। एक दिन बहुत सारा काफ़ी वो खांसी आ रहा था, फिर मैं बैठा देती हूँ तो ऐसे सही हो जाता है। ये बार बार खांस रहा है, सिरप जल्दी पीता ही नहीं है। दोस्तों फेसबुक और पेज है, आप लोग फॉलो कीजिएगा और लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा दोस्तों। और यूट्यूब पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा दोस्तों। हमारा इंस्टाग्राम आईडी भी है, उस पर भी फॉलो कीजिएगा दोस्तों। पहले के जो था हमारा वो हमें कोई प्रॉब्लम हो गया था, एक महीना मुश्किल से चलाई थी, फिर कोई गड़बड़ी हो गया तो उसको फिर उड़ा के फिर दूसरा आईडी बनाए हूँ दोस्तों। तो अभी मुश्किल से काफ़ी दिन नहीं हुआ, एक महीना में कुछ कम ही है। हाँ, एक महीना हो गया होगा बनाए हूँ। ज़्यादा फॉलोअर्स नहीं है, फिर भी 200 हो गए हैं। दोस्तों हमारा वीडियो आप लोग को कैसा लगता है कमेंट कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों थोड़ा दिक्कत होता है यहाँ पे वीडियो बनाने में। स्टैंड उस्टैंड कुछ भी नहीं है, हम ऐसे ही बना लेते हैं। चाय हमको भी दो थोड़ा, चाय तुम ही खाली पियोगे? हमको भी दे दो इसमें चाय, थोड़ा दे दो। देखो तुम्हारी चाय गिर जाएगा। दोस्तों मेरा खाना बन गया अभी, देखिए कुकर में चावल बनाए हूँ और कढ़ाई आप लोग का दिख रहा है, सब्जी बनाई हूँ। अगर खाना होगा कमेंट कीजिएगा। और मैं लकी आज सुबह उठ गया है, अब चाय पी के जाएगा ट्यूशन। और हमारे शीतल भी ट्यूशन गई, रिमझिम जी स्कूल गई, सॉरी। उन लोग का रिमझिम का ट्यूशन का टाइम है 3 बजे का, 3:30 बजे का ना। और हमारे शीतल का ट्यूशन का टाइम है 5:30 बजे का। और लक्की का ट्यूशन का टाइम है कब? 9 बजे, 9 बजे का, सुबह 9 बजे। तीनों सुबह का 9 बजे। और थोड़ा नमकीन ला लो दोस्तों, ये चाय पी लीजिए। कुछ चाय पीना हो नमकीन ला लो ना थोड़ा सा। दोस्तों आज मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत कोहरे सा घेरा हुआ है, बहुत ज़्यादा। क्योंकि देखिए आज 30 तारीख हो गया, फिर भी ऐसा पूरा महीना बीत गया मगर किसी दिन ऐसा नहीं हुआ था, मगर आज हो रहा है। थोड़ा मौसम बहुत ख़राब, बहुत कोहरे सा घेरा है। अब हम भी चाह रहे हैं बिछौना में अपना। दोस्तों पापा खाना है तो खा लीजिए। क्योंकि हम आग जला के पे बैठे हैं ना, अब आग कितना कोई जला के सेकेगा। थोड़ी सी लाना बाबू, ज़्यादा नहीं। कल बच्चों की पेरेंट्स मीटिंग है,
दोस्तों नीचे रोड है, गाड़ी आता जाता है तो बहुत मतलब आवाज़ होता है। अच्छा मोबाइल ला दिए, लिए दोस्तों नमकीन खा लीजिए। लो ऊपर पे ले लो, खा लो तुम, पकड़ो, बोलो चाय दे दो, बोलो चाय दे दो दोस्तों को। लीजिए दोस्तों, चाय पी लीजिए। चाय बनी है आज हमारा घर पे। कम नहीं बनता है बाबू। दोस्तों ऐसे अच्छा लगता है, वीडियो बनाओ, अपना चाय पीते रहो, थोड़ा बना लो, गरम गरम मतलब चाय पियो। ऐसे फुर्सत में अच्छा लगता है, थोड़ा वीडियो बनाने में कुछ कहना भी बनता है आप लोगों से। ऐसे काम करती रहती फिर अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि मेरे पास माइक नहीं है, आवाज़ उतना तेज़ नहीं आता होगा आप लोगों को। और आप लोग सपोर्ट कीजिएगा जैसा। हाँ, अगर हमारे वीडियो में आप लोगों का कोई कमी दिखे तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। ओहो, थोड़ा पैर सेक लूँ, पैर एकदम ठंडा हो गया बिल्कुल। लकी तुम भी सेक लो, सेक लो, देखो 9 बजने वाला, जल्दी पी लो, चाय पी लो जल्दी से। अब लकी भी हमारा ज़्यादा चाय ट्यूशन जाएगा, फिर हम चल रहे हैं बिछौना में अपने। देखो दाना गिरा दिया ना नमकीन का। आराम से बेटा, हाँ रख दो। दोस्तों यहाँ उपला बहुत महंगा मिलता है, 40 रुपया धड़ी, कहीं कहीं 30 रुपया धड़ी है। अगर 2-3 धड़ी लाओ, 2-3 दिन में खत्म। लकी कब लाए थे? परसों लाए थे ना, सुबह के टाइम में। ऐसे 60 रुपये के, 40 रुपये के, थोड़ा दूर दूर है, धो के लाना पड़ता है, तो इसीलिए मैं गई थी। जल्दी पी लो, तुम्हारा टाइम होने वाला है। दोस्तों मैं आप लोगों से बार बार बोलती हूँ, हमारे फेसबुक प्रोफाइल है, आप लोग उसी पर वो फॉलो करते हो और लाइक भी करते हो। हमारे पेज पे कोई नहीं, मतलब देखते हो मगर कोई करता नहीं है लाइक कोई। क्यों हमारा वीडियो आप लोग को अच्छा नहीं लगता, इसीलिए। आज देखो धूप होता है कि नहीं। अब गला सही हो गया। देखो अगर किसी को खांसी उसी आए तो अगर दवाई खिलाओ, बहुत जन दवाई खिलाओ, आराम नहीं होता है तो क्या कहते हैं, थोड़ा हल्का रुमाली ऐसे ही ले लो, ऐसे रुमाली लेके ऐसे ऐसे गले पे ऐसे ऐसे करके अपना सोरा के और थोड़ा उठा दो ऊपर पड़े, क्योंकि जो अंदर घोगा में होता है ना, लोरी बढ़ जाता है बच्चों की, तो इसीलिए खांसी आता है, दवाई खिलाओ फिर भी आराम नहीं होता। वही बात है, मतलब ठीक हुआ है। हमारे बच्चों को जब होता है तो ऐसे ही कर देती हूँ, सही हो जाता है हमेशा।
दोस्तों जब तक मिलेंगे अगले वीडियो में, बाय।